अम्दबिल्लिशौन बसमीम्स व्लि वर्कात नाजरीन हम उम्मीद करती हैं कि आप लोग खैर व आफीत से होंगे नाजरीन इस दौर के अंदर दुश्मनों की कोई कमी नहीं है जिस इंसान के दिल का हाल पूछ लें बस वो अपना रोना धोना शुरू कर देता है कि मेरा फलां मेरा करीबी है मेरा दोस्त है मेरा अजीज है उसने मुझे धोखा दिया उसने मुझे तंग किया है उसने मुझे इसान दिया है तो ये दुश्मनी के इस्बाब हैं दुश्मनी इन्हीं इसबाब की वजह से पैदा होती है और फिर कोई भी इंसान आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि जिसके दुश्मन इस दुनिया के अंदर मौजूद ना हों जो भी इंसान खर्रा और सच्चा होगा उसके दुश्मन ज़रूर ही होंगे हाँ जिसके दिल में खोट है जिसके दिल में मुनाफ्त है उसका कोई भी दुश्मन नहीं होगा आप देख लें और आप देख भी रहे होंगे और आपका इसमें तजर्बा भी होगा कि जो सच्चा और खर्रा है उसके बहुत दुश्मन हैं जो इंसान खरा और सच्चा नहीं है उसका कोई भी दुश्मन नहीं है वजह क्या है कि वो हर एक के साथ उसके मतलब की बात करता है अपने आप को घाटे में डालकर और जो खरा होता है वो हमेशा सच्ची और खरी बात करता है चाहे वो किसी को बर्दाश्त हो चाहे ना हो तो अगर आपके दुश्मन हैं और आपको वो नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं और आप चाहते हैं कि वो आपको बिल्कुल भी नुकसान ना पहुंचा सके आप हमेशा हमेशा के लिए उससे महफूज रहें तो उसके लिए आप ये अमल कर लिया करें इन शाह आपके इस अमल के बरकत से जिस तरह का भी दुश्मन होगा जितना भी ताकतवर दुश्मन होगा जितना भी आपके ऊपर वो काबू पाने वाला होगा और आपके उस, आप उसके सामने के के सामने चाक दिखाने की मानद हैं तब भी वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा वो अमल यह है कुरान पाक का पारा नंबर है सत्ताईस इसमें पेज नंबर है ताज कंपनी कुरान पाक का चार सौ चौहत्तर नजम सूरत नजम इस पारे के अंदर मौजूद है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व नजमी मालाब माह ये सूरत है जो कि तीन पेज के ऊपर रही पेज के ऊपर मुश्तमिल है इसको पढ़ना है आपने और तीन रकू हैं इसका ये पूरी सूरत पढ़नी है और इसमें एक याद ये करना है कि इसकी आखिरी जो आयत है ये सजदा वाली है जब आप सूरत को ख़त्म करेंगे पूरा कर लेंगे तो आखिरी याद पढ़ने के बाद एक मरतबा आप सजदा कर लें तो और इस पन्न के पन्ने में आपने नियत यह करनी है कि रोजाना किसी भी वक्त आप ये शुरूत एक मरतबा लिया करें और दुश्मन की नीयत कर लिया करें कि अल्लाह जो भी पहुंचाना चाह रहा है तो या मेरी उस से फरमा और उसको हिदायत दे और अगर उसके रसीद में हिदायत नहीं तो उसको नियस्तो नबूज फरमा दे ये तस्वर करते हुए आपने सिर्फ और सिर्फ एक मरतबा इस सुरस को पढ़ लेना है और अपने ऊपर फूक मार देनी है इन शह जितना भी वो जाबिर और जितना भी वो काहिर क्यों और जितना भी ताकतवर दुश्मन क्यों ना हो वो आपका बाल भी बका नहीं कर पाएगा और आप उसके सामने होकर भी वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा आप उसके कब्जे में आकर भी वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा इन बस ये शुरू एक मरत आप पढ़ लिया करें सच्चे दिल के साथ अल्लाह पाक आपको कामयाबी देगा दुआ है कर हम सबको हर किस्म के शर से बचने की तोीक फरमाई आमीन सुम आमीन अपना ख्याल रखिएगा तुस अल्लाह हाफिज